और टेक फॉर दिस सेशन, बिकॉज इससे फिर हमारे पास दो ब्रांचेस बड़ी क्लियरली निकल आती हैं. यू नो, सो दिस मींस दैट वंस वी से वी रिक्वायर लीडरशिप स्किल्स, इसका मतलब है कि लीडरशिप स्किल्स में मैनेजरियल स्किल्स आर पार्ट ऑफ दोस. वी नीड द लीडर हैज टू हैव वेरी स्ट्रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सिस्टम्स एंड फिजिकल स्ट्रक्चर्स. द लीडर, द पर्सन हु इज इन द लीडरशिप रोल इन द ऑर्गेनाइजेशन must be able to make decisions which are shrewd, which are hard. Lekin uska criteria kya hoga? Wo hum criteria thoda aage ja ke dekhenge. If we all agree ke yes, humne organization ke objectives to achieve karne hain, hamare paas machines bhi hain, hamare paas people bhi hain, to jo differentiating factor hai leaders ka as compared to, let's say, kyunki hum manager se familiar hain usko next step mein le jane ke liye, so if you allow me, this is what I could think. Leadership deals with creating conditions in which people are always motivated to go the extra mile. Aur objectives ka kya hua fir? People motivation pe focus kar rahe hain. Iska matlab hai ki focus thoda sa, हमने कहा जी कि सिर्फ रिजल्ट्स पे ना रखे, थोड़ा सा पीपल की तरफ आए, तो रिजल्ट्स का क्या होगा सर? आई मीन आई नीड रिस्पॉन्सेस. वी एग्री विद दिस पॉइंट और नॉट? If people are consistently motivated, willing to contribute to achieve the objectives, is this going to not ensure that the results are not only achieved, the results are overwhelming without policing? Obviously, there are some control mechanisms which are required. But this is what we are saying, that leadership karti hai ki leadership is tarah ki conditions create kar deti hai in the organization. That we require minimum policing or control mechanism. People are empowered, people are coached properly. इसलिए empowerment और coaching सारे leadership function में हमें discuss करने पड़ते हैं. And we say कि we are not ignoring the results or objectives of the organization, because it has been you know proven again and again that if people are consistently motivated, then the optimum utilization of the systems is ensured by the people themselves. आप वो नहीं भी कर रहे होते, यू गिव मिनिमम टू गेट आउट मैक्सिमम फ्रॉम द ऑर्गेनाइजेशन. फाइनेंस के आप लोग बहुत ज्यादा मेरे से एक्सपर्ट हैं. हम लोग क्योंकि सेल्स का काम करते थे, तो हम ईयर एंड क्लोजिंग किया करते थे. ऑब्वियसली एक बड़ा स्टैंडर्ड सा होता है, और उसमें डिफरेंट लोगों की कॉम्पनसेशन स्ट्रक्चर जो है वो डिपेंड कर रहे होते. MBO, मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव, लोगों के to put it simply bonuses ya jo variable income hai that is dependent on achieving certain number of targets by the financial closing. Usme fir kya hota hai sir, practically kya hota hai, what happens? Tweaking hoti hai ya nahi hoti? We do some fine tuning, right, to certain extent which is possible. Sales ke perspective se main aapko bata do ki hamari kya input hoti thi. Let's say अमर साहब, आपको इफ यू अचीव अ सेल्स टारगेट ऑफ लेट्स से 100 तो जरा ज्यादा हो जाएगा, लेट्स से $10 million, आपको एक्स परसेंटेज ऑफ योर सैलरी एडिशनल मिलेगी. इफ यू अचीव $15 million, यू विल बी गेटिंग 2x, बट 2x इज योर कैप. ठीक है जी, अब मुझे पता चल गया जी 2x तक मेरा जो है वो ग्राफ ऊपर जा रहा है. What do you think? Let's say मेरे पास एक नवंबर या दिसंबर में एक अच्छा रेवेन्यू एक्सपेक्टेड है, एंड आई नो कि यार इस रेवेन्यू को जनवरी में भी बुक किया जा सकता है, एंड दैट इज गोइंग टू एक्सीड माई रेवेन्यूज, यू नो माई इनपुट कॉन्ट्रीब्यूशन टू लेट्स से 21 million. विल आई ब्रिंग दोज 21 million ऑर्डर्स? वट इज द प्रोबेबिलिटी? आई एम नॉट सेइंग, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एक्सेप्शंस. वट इज द प्रोबेबिलिटी कि वो एडिशनल 7 million जो है, 6 million, वो दिसंबर में ही नंबर्स के अंदर आ जाएंगे? वेरी लेस लाइकली, इट्स वेरी लेस. दोज विल बी मूव फॉरवर्ड टू जनवरी. वेरी सिंपल एग्जांपल, बिकॉज फ्रेम ऑफ माइंड क्या है? रिजल्ट फोकस्ड.
परफॉर्मेंस मैनेजमेंट सिस्टम क्या बना हुआ है? मैनेजमेंट फोकस्ड, रिजल्ट फोकस्ड ओनली. एंड वन ऑफ द कॉन्सिक्वेंस दैट आई टोल्ड यू इज दिस, इन जनरली व्हाट आई कॉल इज, आप यू गिव योर मिनिमम टू गेट द मैक्सिमम आउट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. थोड़ा सा अनएथिकल लगता है, लेकिन प्रॉब्ली दिस इज पॉलिटिकली करेक्ट. आप उस लेवल तक काम कर रहे होते हैं जिस हद तक काम करके आपको मैक्सिमम आउटपुट गारंटी हो जाती है इन टर्म्स ऑफ योर प्रमोशन, इन टर्म्स ऑफ कॉम्पनसेशन, सैलरी, व्हाटएवर. बिकॉज ब्रेन तो अभी भी काम कर रहा है ना, ब्रेन तो काम कर रहा है, ब्रेन तो प्रोसेसिंग भी कर रहा है, लर्निंग भी कर रहा है, इवेल्युएशन भी कर रहा है, राइट. लेकिन वो जो एनर्जी आती है, मुझे बता दीजिएगा मगरिब के लिए जब ना होगा, वो जो एनर्जी आती है ना जी, जिसमें एक यू नो फ्रॉम वन साइड ऑफ द यू नो व्हेयरएवर इफ देयर इज अ बुलेट कमिंग आउट, व्हाट इज द रिएक्शन ऑफ अ नॉर्मल पर्सन, वुड रन अवे फ्रॉम द बुलेट. वो एनर्जी कहां से आती है कि जिसमें एक बंदा बुलेट के सोर्स की तरफ चलना शुरू करके उस बुलेट की सोर्स को खामोश कर दे. वो जो है वो फिर ब्रेन से नहीं आती, वो फाइनेंशियल रिवॉर्ड से नहीं आती, वो फिर यहां से आती है, यू नो. सो प्रोबेबली दैट्स द पॉइंट व्हिच आई लाइक टू मेक विदाउट अंडरमाइनिंग द इंपॉर्टेंस ऑफ द ब्रेन एंड द फिजिकल सिस्टम. ठीक है जी. सो आई थिंक फर्स्ट हाफ हम इस जगह पे स्टॉप करते हैं, वेयर वी से कि लीडरशिप इज अबाउट यू नो प्रोवाइडिंग दोज कंडीशंस जहां पे लोग विलिंगली काम करते हैं और रिजल्ट्स ओवरवेलमिंगली एक्सीड होते हैं, रिजल्ट्स कॉम्प्रोमाइज नहीं होते. तो ब्रेक के बाद हम यानी 6 o'clock वी स्टार्ट अगेन, 15 मिनट के करीब. ओके, एक स्पेसिफिक स्कूल ऑफ थॉट से शायद ownership थोड़ी सी लूज हो जाती है, एंड यू टेंड टू बी मोर फ्लेक्सिबल इन टर्म्स ऑफ यू नो लिसनिंग टू अदर व्यूज ऑल्सो, स्पेशली मैं मैनेजमेंट टूल्स की सर बात कर रहा हूँ. टी क्यू एम एक जमाने में आया, BPR, बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, यू नो ऑल दीज काइंड ऑफ स्टफ, सो सिक्स सिग्मा फॉर एग्जाम्पल. तो जो लोग किसी एक चीज को पकड़ लेते थे, देन दे केप्ट ऑन एडवोकेटिंग कि जी दिस इज द सोल्यूशन फॉर ऑल योर प्रॉब्लम्स. तो प्रॉब्ली दिस लीडरशिप एरिया ऑल्सो यू नो बिकम्स फजी जब आप मल्टीपल मैनेजमेंट थॉट्स को equal basis पे evaluate करके agree करते हैं, try to incorporate them into the organization. I think that's a challenge as well. कि आप फिर उसके लिए instruments कौन से design करें? Because every school of thought in the management field they have their own tools. And then you start evaluating and you decide के you figure out के ये भी ठीक है और ये भी ठीक है. And then you have to you know try to pick and choose what is best for your organization under those circumstances. So, अभी जो हम नेक्स्ट पार्ट देखेंगे इसका ताल्लुक शायद कुछ इसी तरह की चीज़ से है, लेकिन आपके पास एक इससे पहले एक लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी है, कम मिलती है आमतौर पे, आपको बॉस मिल जाता है, अभी आप अपना बॉस खुद चूज कर सकते हैं थोड़ी सी देर के लिए, खुश होने के लिए, मतलब जस्ट फॉर अ सर्टन पीरियड ऑफ टाइम, हम कम से कम अगले 2-3 घंटों के लिए एटलीस्ट वी कैन चूज आवर बॉस. सो लेट्स ट्राई टू find out what are we looking for. हमने कहा जी कि managers वो होते हैं, और again which is nothing negative, जो कि systems को use करते हैं, processes को use करते हैं, intelligence use करते हैं, objectives achieve करते हैं. फिर हमने ये कहा कि leaders वो होते हैं जो conditions create करते हैं so that people are willing, they go extra mile, objectives are overwhelmingly exceeded most of the time, sometimes they are not actually because the results आपके हर वक्त control में नहीं होते, आप तो अपनी कॉन्ट्रीब्यूशन को कंट्रोल कर रहे होते हैं. रिजल्ट इज समथिंग दैट यू आर नॉट एक्चुअली गिविंग टू समबडी, रिजल्ट इज समथिंग दैट यू गेट फ्रॉम समबडी, हम वो बाद में देखेंगे. बट आफ्टर आई मीन व्हाट वुड बी अ बॉस फ्रॉम हेवन फॉर यू, फॉर हूम यू वुड लाइक टू गो एक्स्ट्रा माइल. आप उसके लिए बहुत कुछ कर सकते हैं एक्सीडिंगली यू नो डेडिकेशन के साथ, विलिंगनेस के साथ काम कर सकते हैं. यू हैव टू राइट दिस डाउन समवेयर. ये चीजें जो हम कर रहे हैं ये आपके लिए इंशाल्लाह यूजफुल होंगी. सो हमने पहले ये भी कहा था कि आप रीजन फॉर गोइंग टू वर्क को भी